نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم فأما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم عليه. ناظرین کرام, آج چہلوں میں شہداء کربلا اور اس کی یاد میں واقعہ کربلا اور کربلا سے ملنے والے درس کی روشنی میں آپ کی خدمت میں پرائم کینیڈا ٹی وی کی یہ نشریات اور یہ پروگرام پیش کیا جا رہا ہے, اور میں محمد عمر خان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین محترم, یزید پلید یزید ملعون کی بیعت حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قلبی طور پر سخت ناپسند اس لیے تھی کیونکہ وہ نااہل تھا, فاجر تھا, فاسق تھا, دائرہ اسلام سے خارج تھا, اور اس کے تقرر بھی خلفاء راشدین کے اسلامی طریقہ انتخاب کے بالکل خلاف ہوا تھا. گویا کہ یہ ایک ایسا معاملہ تھا جسے موروثی معاملہ کہا جا سکتا ہے کہ باپ کے بعد بیٹے نے قبضہ کر لیا. لیکن اسلام اس بات کی ہرگز اجازت نہیں دیتا, اور بالخصوص اس شخص کے لیے جس کے لیے حرام اور حلال میں کوئی فرق نہ. گویا کہ بغض آل رسول کو دل میں لیے یزید نے پھر جو فیصلے کیے, تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جس نام کو وہ مٹانا چاہتا تھا خود مٹ گیا, لیکن وہ نام تا ابد تا قیامت اور اس کے بعد تک ہمیشہ سرخرو, سرفراز اور سرنواز ہو گیا. امام عالی مقام حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے علل اعلان اس کے خلاف اعلان جہاد کی, آواز کو بلند کیا اور اپنے پورے خاندان کے ساتھ سفر کربلا کی جانب انتخاب کرنے کے بعد رخ کیا. لہٰذا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اہل و عیال اور اپنے عزیز و قارب کو اپنے ساتھ لے کر مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت فرمائی, اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکہ مکرمہ پہنچنے کی خبر سن کر لوگ جوک در جوک آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر زیارت کا شرف حاصل کرنے لگے. جب اہل کوفہ کو امیر معاویہ کے مرنے کی خبر ملی تو انہیں اس بات کا علم ہوا کہ امام عالی مقام نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا, تو انہوں نے امام کے نام پر ہزاروں کی تعداد میں خطوط لکھے اور آپ کو جلد سے جلد کوفہ آنے کی التجا کی, درخواست کی. گویا کہ مولا کے پاس جو خطوط موصول ہوئے اس کے مطابق کوفیوں کی جانب سے یہ بات واضح کی گئی کہ آپ کے سوا کوئی ہمارا امام یعنی پیشوا نہیں, اور آپ کی مدد کے لیے یہاں ہزاروں کا لشکر حاضر ہے. حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اہل کوفہ کے خطوط میں ان کے جذبات, عقیدت, محبت اور جان و مال قربان کرنے کی تمناؤں اور کوفہ آنے کی التجاؤں کو دیکھا تو فیصلہ کیا کہ وہ کوفہ کی جانب جائیں گے. چنانچہ آپ نے اہل کوفہ کے نام ایک خط دیا اور فرمایا کہ آپ کوفہ جا کر بذات خود براہ راست حالات کا صحیح اندازہ لگائیں گے, اور وہاں پر پہلے سے ہی اطلاع دی جائے, اور وہاں پہلے سے ہی امام مسلم بن عقیل کو بھیجا گیا. ناظرین کرام, یزید خود کو بادشاہ منوانے کے لیے اپنی حکومت اور سلطنت کو پائیدار بنانا چاہتا تھا, لیکن یہ دین اسلام کے لیے خطرہ تھا, اور اسی سبب اس کی بیعت ناروا تھی, اور وہ طرح طرح کی تدبیروں اور بہانوں سے یہ چاہتا تھا کہ لوگ اس کی بیعت کریں. ان حالات میں کوفیوں کا پیاس ملت یزید کی بیعت سے دستکشی کرنا, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے طالب بیعت ہونا امام پر یہ لازم کرتا تھا کہ ان کی درخواست قبول فرمائے. جب ایک قوم ظالم اور فاسق کی بیعت پر راضی نہ ہو اور صاحب استحقاق اہل سے درخواست بیعت کرے, اس پر اگر وہ ان کی استدعا قبول نہ کرے تو اس کے یہ معنی ہوتے ہیں کہ وہ اس قوم کے اس جابر ہی کے حوالے کر رہا, لیکن امام نے ایسا نہیں کیا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر اس وقت کوفیوں کی درخواست قبول نہ فرماتے تو بارگاہ الہی عز و جل میں کوفیوں کے اس مطالبے کا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کیا جواب ہوتا کہ ہم پر ایسے حالات لائے گئے کہ ہمیں یزید کے ظلم و تشدد سے مجبور ہو کر اس کی بیعت کرنا پڑی. اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ بڑھاتے تو ہم ان پر اپنی جانیں فدا کرنے کے لیے حاضر تھے. مولا نے تو اپنے خاندان کے ساتھ سفر کیا, مولا نے تو امام مسلم بن عقیل کو سفیر بنا کر بھی بھیجا, اور ان کے خطوط کا جواب بھی دیا, اور ان کے خطوط کی وجہ سے کہ اس قوم پر جس پر جابر اور فاسق حکمران آ گیا
उसकी मदद को इमाम कायनात तैयार भी। लेकिन बाद में कूफियों ने क्या किया, मुस्लिम बिन अकील की शहादत से लेके वाकए करबला तक जो कुछ हुआ, ये हालात ढके छुपे तो नहीं। ये मसला ऐसा दरपेश आया जिसका हल सिवाय इसके के हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु उनकी दावत पर लब्बैक फरमाएं और कुछ भी ना। दूसरी जानिब हजरत इब्ने अब्बास, हजरत इब्ने उमर, हजरत जाबिर, हजरत अबू सईदा और दीगर रुफका भी इस बात पर इत्तेफाक नहीं रखते थे। उन्हें कूफियों के इन खतूत का एतबार नहीं था। लेकिन इमाम ने यह सफर इसलिए इख्तियार किया कि अल्लाह के दीन की पासदारी और अल्लाह के दीन यानी अपने नाना के दीन की सरबुलंदी के लिए वो एक ऐसे जाबिर और फासिक के हवाले इस्लाम का परचम नहीं करना चाहते थे जिसका किरदार, जिसकी नस्ल और जिसके खून में वो चीज शामिल हो जिसकी बुनियाद पर इस्लाम का चेहरा मस्ख हो जाए। लिहाजा इमाम आली मकाम ने सफर करबला का इंतखाब किया। हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 3 जिलहज 60 हिजरी को अपने अहले बैत, अपने खुदाम और दीगर के हमरा कुल 82 अफराद को अपने साथ लेकर राह इराक इख्तियार फरमाई। रास्ते में हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को कूफियों के और हजरत सैयदना मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की खबर मिल गई। इस पर इमाम हुसैन के रुफका की आरा मुख्तलिफ हुई और एक बार फिर आप अलैहिस्सलाम से वापसी का तकाजा किया गया, लेकिन इमाम ने वापसी का सफर नहीं अपनाया और वापसी का ख्याल तर्क कर दिया। ये मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी की 2 तारीख थी। आप अलैहिस्सलाम ने इस मकाम का नाम दरियाफ्त किया, जहां तक आप पहुंचे थे तो मालूम हुआ कि इस जगह को करबला कहते हैं। हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला करबला से वाकिफ थे और आपको मालूम था कि करबला ही वो जगह है जहां अहले बैत को राहे हक में अपने खून की नदियां बहानी होंगी। इन्हीं दिनों आप रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत हुई। सरवर कौनैन ने आपको शहादत की खबर दी और आपके सीने मुबारक पर दस्त अकदस रख कर दुआ फरमाई कि ए अल्लाह हुसैन को सबर और अजर अता फरमा। फिर इब्ने ज़ियाद ने हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को एक खत लिख भेजा कि यजीद की बैत कर ली जाए। जब वो खत आप अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा, आपने उसे पढ़कर फेंक दिया और खत लाने वाले कासिद से फरमाया कि इस वक्त मेरे पास इसका कोई जवाब नहीं। एलची ने यानी कासिद ने आकर इब्ने ज़ियाद को बताया तो जवाब सुनकर इब्ने ज़ियाद का गुस्सा बढ़ गया और उसने लोगों को जमा किया, फौजें तैयार की और उनका सिपाही सालार उमर बिन साद को बनाया। अब नाज़रीन कराम यहां पे जरा इस वाके की बारीक बीनी से अगर जांच की जाए और इसका अगर मुशाहिदा किया जाए सूरत हाल कि वहां चंद अफराद पर मुश्तमिल काफिला यानी ये 100 अफराद भी नहीं है, इनमें बच्चे भी शामिल हैं, इनमें खवातीन और बुजुर्ग भी, और ये काफिला कोई आम काफिला नहीं है। ये रिसालत माफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के अफराद, ये नस्ले पाक है, ये नवासे रसूल। और अब इनके सामने जो इब्ने ज़ियाद लश्कर तैयार करवा रहा है, अमर बिन साद जो लश्कर तैयार कर रहा है उसमें 22,000 सवार और प्यादा लश्कर यानी इन्फेंट्री फौज तैयार हो रही, किसके खिलाफ? नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु से लड़ने के लिए। और ये अपना 22,000 का ये लश्कर लेकर चल पड़ा है और ये लश्कर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के सामने आ रहा। यहां ये कार्रवाई हुई कि सब खैमे एक दूसरे के करीब कर दिए गए। ये वही मकाम करबला है जहां पर इमाम पर और अहले बैत पर जुल्म ढाए गए। खैमों के पीछे खंदक खोदकर वहां पर खुश्क लकड़ियों से उसे भर दिया गया। इमाम हुसैन के रुफका इन कामों से फारिग होकर सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए और इमाम अपने साथियों से फरमा रहे हैं कि सुबह दुश्मन से हमारा मुकाबला है, मैंने बखुशी तमाम तुम सबको इजाजत दी, अभी रात बाकी है, जहां जगह पाओ चले जाओ। यानी ये 10वीं मुहर्रम से पहले की रात है, ये आशूर से पहले की रात है जिसमें इमाम ने चिराग बुझा दिया।
इमाम ने ये ऑफर यानी आज की तारीख में अगर बात समझाई जाए तो ये खुली ऑफर दे दी कि कल तुमसे कोई शिकायत कोई शिकवा भी नहीं होगा, रोजे हशर तुमसे ये पूछा भी नहीं जाएगा। और चिराग की रोशनी इसलिए मधम हो गई कि अगर किसी को कोई हिचकिचाहट है उठने में, यहां से जाने में या हमारा साथ छोड़ने में, तो वो जा सकता है। लेकिन यहां काफला हुसैनी का अजम देखिए, ये है हक और बातिल का फर्क कि कोई एक शख्स भी नहीं उठा, क्योंकि सब ये जानते थे कि ये जिंदगी तो वक्ती और जो होना है वो अल्लाह की तदबीर और अल्लाह की इस राह में जो कुर्बानी देगा वही कल आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सुरखरू होगा। लिहाजा इस काफले से कोई एक शख्स भी नहीं पलटा, क्योंकि ये हक वालों का काफला और इसकी सरबराही नवासे रसूल इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमा रहे। नाज़रीन कराम, जब आशूर का रोज आया, दसवीं मुहर्रम, अजाने अली अकबर से लेकर और जो कुछ मारका हुआ, हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम के कट्टे बाजू तारीख ने देखे और वो जान फिशानी भी देखी हजरत कासिम इब्ने हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु की, कि जब एक नौजवान ने अपनी तलवार से कई यजीदियों के सर उड़ा, सबर भी देखा, तारीख ने सकीना का सबर भी देखा, वो आहें और सिसकियां भी देखी, और सबसे बड़ी कुर्बानी, सबसे लाजवाल कुर्बानी जो एक नहीं तीन बार, जो एक नहीं तीन बार, तारीख इस बात की गवाह कि वो कुर्बानी जो सबसे नन्हे शहीद की थी, हजरत अली असगर अलैहिस्सलाम की थी, उस नन्हे शहीद की कुर्बानी जो पहली शहादत तीर लगने से होती है, इमाम तदफीन फरमा देते हैं। उसके बाद जब खैमे जलाए जाते हैं तो ये यजीदी लश्कर अपने नेजे जमीन में गाड़ के अली असगर को तलाश करते हैं, अली असगर के जसद खाकी को। जरा सोचिए तो सही कि 6 माह के उस बच्चे के जसद खाकी को तलाश किया जा रहा है जो अभी चंद लम्हों पहले या चंद घंटों पहले शहीद हुआ, और जहां एक यजीदी का नेजा जमीन में गड़ने के बाद उसे महसूस होता है कि यहां उसे वो जसद खाकी मिल गया, तो अब नाकाबिले बयान अल्फाज हैं कि वो उस जमीन को उस कबर को खोद के दोबारा उस जसद खाकी को निकालते हैं, गोया के उस नन्नी शहादत के साथ उस नन्ने शहीद के साथ बेहुरमती और बेअदबी की जाती है। और यहां थमता नहीं है बुगज़े आले मोहम्मद, ये बुगज ही तो है कि जब एक बच्चा जो शहीद हो गए, जिसकी तदफीन हो गई और उसको तलाश करके जमीन खोद के निकाला जाए, और उसके बाद जो बेहुरमती और बेअदबी, यानी जब वो नेजा लगा तो ये दूसरी शहादत है हजरत अली असगर की, और तीसरी शहादत जो नाकाबिले अल्फाज बयान है, जिसमें मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि जहां बाप का सर तन से जुदा हुआ वहां अली असगर ने कुर्बानी का वो तकाजा भी पूरा किया और एक यजीदी ने इस नन्हे शहीद का सर भी जुदा किया। अल्लाह, क्या वो हाथ नहीं कांपे होंगे? ये कैसे मुसलमान थे जो अल्लाह अकबर के नारे लगा के आले रसूल को जिबाह कर रहे थे? ये कैसे मुसलमान थे जो आले रसूल की औलादों को जिबाह कर रहे थे? और ये कैसे मुसलमान थे जो कब्रों से निकाल निकाल के और इस हद तक बेहुरमती कर रहे थे कि इन्होंने बीवियों की चादर छीनी, खैमे जलाए, शाम के बाजारों में बगैर चादर के खुले सर घुमाया? ये वो बीबियां हैं, ये वो खातून जन्नत
की साहबजादियां हैं कि जब काफिला घर से निकला तो ऐलान हुआ कि सब अपनी खिड़की और दरवाजे बंद कर लें, और इनके साथ ये सलूक यजीदियों ने किया, यजीद के लश्कर ने किया, उमर बिन साद ने किया, इब्ने ज़ियाद के कहने पर हुआ और यजीद की खुशनूदी के लिए हुआ, गोया के यजीद के हुक्म पे ये सब कुछ हुआ। इमाम आली मकाम की शहादत भी इसी मकाम पे, और शहादत से पहले भी जो आखिरी खुतबा है उसमें वाज़े पैगाम इमाम ने यही दिया कि तुम जिस दीन के नाम पर लड़ रहे हो वो दीन लाया कौन है, वो हमारे घर में आया है, उस दीन की किताब हमारे खानदान पे उतरी और ये अल्लाह का इंतखाब है, ये हमारा इख्तियार नहीं था। गोया कि तुम अल्लाह के फैसले को चैलेंज कर रहे हो, क्या तुम ये समझते हो कि अल्लाह का इंतखाब गलत था, या तुम्हें इस बात का बुगज है कि रिसालत हमारे खानदान में क्यों उतरी? इस बुगज, इस अदावत और इस दुश्मनी को लेके नस्ल दर नस्ल ये यजीद और इब्ने यजीद और इसकी पूरी फौज इमाम के सामने अपने लश्करों को भेज के किस बात की खुशनूदी लेना चाहती थी, और यजीद के सल्तनत और इक्तदार का दौरानिया क्या है? चंद साल, 4 साल भी मुकम्मल नहीं, 3.5 या 3.5 साल तारीख में मिलते हैं, इतना सा वक्त और पूरी आकबत और ता कयामत यजीद और उसकी नस्ल पर जो लानत हो रही है वो तो बरसती रहेगी, होती रहेगी, और कुदरत की तरफ से हो रही, और जिस नाम को मिटाना चाहते थे वो नाम, उसकी बका, उसका मर्तबा और बुलंद हो गया, गोया इतना बुलंद हो गया कि जब इमाम आली मकाम का सर नेजे पर था तब भी उनके लबों पे तिलावत कलाम पाक, और जिस वक्त सजदे में इमाम के गर्दन पर जर्ब लगाई जा रही थी तो वो सजदा ये जाहिर करता है कि जिस दीन को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए उस दीन की तकमील इमाम हुसैन के उस सजदे से हुई। नाज़रीन कराम, चहल में शहदाए करबला सिर्फ एक दिन नहीं, ये एक मखसूस वक्त नहीं, ये तारीख के वो फैसले हैं जो हमें ये याद दिलाते हैं कि शहदाए करबला यानी आले रसूल ने जो कुर्बानी हक के खातिर दी वो हक ना मिटने वाला है, और अल्लाह ने तो पहले ही अपने कलाम में, अपने कुरान में ये फरमा दिया था, वकुल जाल हक्कु वज़हकल बातिलु इन्नल बातिल वकान ज़हूका, कि बातिल तो होता ही मिटने के लिए है, और आज देखिए कहां है बातिल, कहां है यजीद, और अगर आज की दिन, आज की तारीख में और आने वाले सालों में कोई यजीद का दिफा करने भी खड़ा होगा तो सोसाइटी, ये मुआशरा उस पर लानत क्यों ना भेजे, और उसे किस नजर से देखा जाए? हुसैनियत के अलम बरदार तब भी थे, आज भी हैं और ता कयामत रहेंगे, लेकिन यजीदियत का तकाजा और बातें करने वाले अपने कौल और फेल से दिखाई देते हैं और उन पर वही लानतें होती हैं और उनका इख्तिताम भी वैसे ही होता है जैसा यजीद पलीत का हुआ। ये फैसले की घड़ियां कि तारीख से हम ये सबक सीखें, आले रसूल की कुर्बानी से हम ये सबक सीखें कि हमने हुसैनियत के इस मिशन को जारी रखना है अपने किरदार, अपने अखलाक और अपने फैसलों से, कि हमारे फैसलों में हुसैनियत दिखे, हमारे फैसलों में हक पर डट जाने का हौसला दिखे, वो अजम दिखे कि हम बातिल के सामने सर ना झुका। आज शहदाए करबला की ये तमाम शहादतें, ये लाजवाल कुर्बानियां हमें ये दर्स देती हैं कि एक तो हम इस दर्स को कभी ना भूलें, और दूसरा ये कि हम खुद भी इस पर अमल पैरा हों और मुआशरे और दीन के उम्मत के हर शख्स को इस पर अमल पैरा करवाए। इख्तिताम इन दो मिसरों के साथ कि इंसान को जरा बेदार तो हो लेने दो, इंसान को जरा बेदार तो हो लेने दो,
हर कौम पुकारेगी, हमारे हैं हुसैन, हमारे हैं हुसैन।